आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे और आपके फेवरेट चैनल नेचर केयर में। अब भाई ठंड स्टार्ट हो गई है। अब ठंड स्टार्ट हो गई है तो हमारी फेवरेट सब्जी की बात ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। एनी गेसेस क्या है वो? नहीं तो मैं बताती हूँ, मटर। आप सभी देख सकते हैं ये दूर तक पूरा ये जो आपका फैला हुआ है, ये पूरा मटर का खेत है। अभी तो ये बहुत छोटे हैं, थोड़े टाइम में ये बड़े हो जाएंगे। जैसे ही ठंड स्टार्ट होती है, अक्टूबर या नवंबर से इनकी खेती स्टार्ट हो जाती है और 15 या 20 दिन के अंदर ये मटर के पेड़ बड़े हो जाते हैं और इनसे बड़े बड़े मटर, प्यारे प्यारे मटर निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर आप थोड़ा सा नीचे देखोगे तो ये आपको यहाँ पे मटर का पेड़ दिख रहा है, देख सकते हो आप। अभी ये बहुत छोटा है, 15-20 दिन में अच्छा खासा बड़ा हो जाएगा, सब इसमें मटर स्टार्ट हो जाएंगे निकलना। क्योंकि आप सभी जानते हो मटर, किसी भी सब्जी में मटर अगर ऐड कर दिया जाए तो उसका खाने का स्वाद अपने आप ही बढ़ जाता है। शादियों में, घर पे, हर जगह मटर का यूज़ बहुत अच्छे से होता है। और मटर आपकी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छा होता है क्योंकि वो एक ग्रीन वेजिटेबल है, तो उससे आपको बहुत सारे विटामिन्स और बहुत सारे मिनरल्स भी मिलते हैं। तो आप सभी लोगों को सोचते होंगे, बहुत से लोगों को पता होगा मटर के बारे में, पर सोचते होंगे उनका पेड़ कैसा होता है, वो कैसे दिखते हैं, किस तरीके से उगते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ये पूरा खेत मटर का है। प्यारा लग रहा है ना? अभी जब ये बड़ा हो जाएगा तो और प्यारा लगेगा। तो दोस्तों, ऐसे ही नई नई चीज़ों को जानने के लिए हमारे चैनल नेचर केयर से जुड़े रहे और साथ ही हमारे चैनल नेचर केयर को सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।